Welcome back to the English class. Here's the back-to-back video of the address class 11th. We have seen in the first part that it was such a waste to visit Mrs. Darling's house, but the daughter of Mrs. S visits Mrs. Darling's house again. This time she is welcomed by none other than Mrs. Darling's daughter. She was not knowing about Mrs. Darling, Mrs. past and Mrs. S and her daughter, so she allowed Mrs. S daughter in. Means the narrator of the story was now inside the house. Now she could see all the things, all her mother belongings, and she was becoming emotional. What happens in the story next? Let us see. So now, after the first visit in vain to Mrs. Darling's house, this girl, the daughter, decided to go the second time. Okay? A girl of about 15 years opened the door and she said, "No, mother's not there. My mother's doing an errand." Errand means to go out for some purpose. "No matter, I'll wait for her," I said. I followed the girl along the passage. और इस बार उस girl ने कम से कम घर में allow किया. एक old fashioned Hanukkah candle. Hanukkah candle जिसमें कई सारे candles रखे होते हैं. Okay, arranged properly. वैसा कोई candle stand था जो कि वहाँ पे रखा हुआ था. Mirror के बगल में hang किया हुआ था. We never used it. और ये याद करती है कि कभी use नहीं किया इन्होंने. Because it was much more cumbersome than a single candlestick. Cumbersome means बहुत heavy था. Single candlestick से काम चल जाता. और girl ने कहा, "Won't you sit down? Please sit down." और उन्होंने door open किया living room का और वो ये अंदर गई. I stopped horrified. और ये रुकी, डरी गई. I was in the room. I knew and I did not know. ये एक ऐसे room में थी जिसकी belongings को ये basically जानती थी, पर ये room को नहीं जानती थी. I found myself in the midst of the things I did not want to see again, but oppressed me in a strange atmosphere. और ये ऐसी चीज़ों के बीच में थी जो ये देखना तो नहीं चाहती थी, पर इन्होंने देखा था. और because of the tasteless way everything was arranged, और शायद इसलिए भी नहीं ये देखना चाहती थी क्योंकि बहुत ही गंदे तरीके से वो चीज़ें जो इतनी प्यारी थी, इनके क्लोज टू हार्ट थी, बहुत टेस्टलेस वे में अरेंज थी. बिकॉज ऑफ द अर्ली फर्नीचर और या फिर वो जो गंदी सीलन की मगी स्मेल थी. I don't know, but I scarcely dared to look around me. The girl moved a chair. I sat down, stared at the wooden tablecloth. I rubbed it. My finger grew warm from rubbing. I followed the lines of the pattern. Somewhere on the edge there should be a burn mark. और ये देखती हैं टेबल क्लोथ बैठने के बाद, उसको रब करती हैं, उनका हाथ जो है वार्म्थ फील करता है और ये याद करती हैं कि यहीं कहीं बर्न मार्क भी था जिसको कभी रिपेयर नहीं किया गया. My mother will be back soon. I'll have already made tea for her. Will you have a cup? तो कहती हैं, "हाँ, thank you." I looked up. The girl puts cup ready on the tea table. She had a broad back, just like her mother. और उनकी मम्मी की तरह इनका भी बैग जो है ब्रॉड था. वो एक टी एक वाइट पॉट से गिराती हैं. ऑल इट हैड वॉज अ गोल्ड बॉर्डर ऑन द लिड. आई रिमेंबर्ड. शी ओपन्ड द बॉक्स एंड टुक सम स्पून्स आउट. एवरीथिंग शी रिमेंबर्ड. दैट्स नाइट बॉक्स. आई हर्ड माई ओन वॉइस. और अपनी खुद में ये सोचती हैं, अरे ये तो कितना सुंदर है. एक स्ट्रेंज सी वॉइस थी. As though each sound was different in this room. इनको लग रहा था सब कुछ अलग है. Oh, you know about them? और इनकी खुद की आवाज़ थी लेकिन इनको लग रहा था ये आवाज़ कुछ अलग है. अरे अच्छा, तुम आप जानती हैं इनको. She had turned around and brought me my tea. She laughed. My mother says it's antique. We have got lots more. She pointed around the room. See for yourself. मेरी मम्मी कहती हैं ये सारे antiques हैं और हमारे पास बहुत सारे हैं, देखिए. I had no need to follow her hands. I knew which things she meant. और इनके हाथ को follow करने की ज़रूरत नहीं थी, इनको सारी चीज़ें याद थी. I just looked at the still life over the tea table. और एक वो जो tea table पे वो चीज़ें देख रही थी उसको याद करके एक ऐसी life को याद करी थी जो अब still हो चुकी थी. As a child, I had always fancied the apple on the pewter plate. और हमेशा ये attracted हो जाती थी वो जो apple जिस तरह से उस pewter plate पे रखा था. Pewter means जो zinc अलॉय का बना हुआ है, टिन या लेड का जो वो प्लेट था, उस पर जब वो एप्पल देखती थी तो बहुत फैंसीड फील करती थी. वी यूज इट फॉर एवरीथिंग शी सेड. वंस वी एट ऑफ द प्लेट्स हैंगिंग देयर ऑन द वॉल. आई वांटेड टू सो मच बट इट वाजंट एनीथिंग स्पेशल. वी कह रही है कि वंस वी एट
ऑफ द प्लेट्स, उन प्लेट्स में भी खाया, बट मैं बहुत ज़्यादा खाना चाहती थी इसलिए उन एंटिक्स में, बट कोई चीज़ स्पेशल उतनी नहीं थी। और इधर इन्होंने वो बर्नट मार्क भी फाइंड कर लिया, और गर्ल थोड़ा सा स्ट्रेंजिंगली देख रही थी मेरी तरफ, मतलब नैरेटर की तरफ। Yes, I said, you get so used to touching all those lovely things in the house, you hardly look them at anymore. और कह रही है कि कितना अच्छा लगता है ना टचिंग दीज थिंग्स और नॉट लुकिंग them. You only notice when something is missing. और कह रही है कि वही चीज़ हम देखते हैं जो अक्सर मिसिंग होता है या जिसको सही करना है, बिकॉज यू हैव लेंट इट. फॉर एग्जाम्पल कह रही है बिकॉज आपने किसी को दिया हो. फॉर एग्जाम्पल अगेन आई हर्ड द अननेचुरल साउंड ऑफ माई वॉइस, और फिर से इनको अपनी वॉइस अननेचुरल लगी. आई वेंट ऑन, आई रिमेंबर माई मदर वंस आस्क्ड मी आई वुड हेल्प हर पॉलिश द सिल्वर, इट वॉज परहैप्स अ वेरी लॉन्ग टाइम अगो, आई वॉज प्रोबेबली बोर्ड दैट डे और परहैप्स आई हैड टू स्टे बैक होम बिकॉज आई वॉज इल. As she had never asked me before, I asked her which silver she meant. She replied, surprised, that it was a spoon, forks and knife, of course. And that was a strange thing. I didn't know the cutlery we ate of every day was silver. The girl laughed again. I bet you don't know eats either. I look intently at her. कह रही है कि फिर से मुझे अपनी वॉइस अननेचुरल लगने लगी, लेकिन ठीक है. She went on. और ये चलती गई, बोलती गई, फिर ये बताती, वो एक इंसिडेंट बताती हैं कि मुझे याद है कि एक बार मेरी मम्मी कहती है कि पॉलिश कर दो सिल्वर, तो ये बीमार भी थी वैसे, इनकी मम्मी हमेशा नहीं कहती, तो इन्होंने पूछा कौन से सिल्वर, तो इन्होंने कटलरीज दिखाए, मतलब नैरेटर की मम्मी ने, स्पून्स, फॉक्स और नाइफ्स ऑफ कोर्स. और स्ट्रेंज थिंग ये थी, तब जाकर हमारी नैरेटर को पता चला कि जिसमें वो रोज खाती थी वो क्या है, सिल्वर के हैं. और ये बच्ची जो है लाफ करने लगी, हंसने लगी, और नैरेटर कहती है मुझे भरोसा है कि तुमको भी नहीं पता रहा होगा. व्हाट वी ईट विद, शी आस्क्ड, जो जिसे हम खाते हैं, वेल डू यू नो, क्या तुम्हें पता है. She hesitated, उसे शायद नहीं पता था. She walked to the sideboard and wanted to open a drawer. I look, it's in there. कह रही है ठीक है मैं देख लेती हूँ ये अंदर है. I jumped up. I was forgetting the time. I must catch up my train. और इन्हें याद आया कि इनको ट्रेन पकड़नी है. She had her hand on the drawer. Don't you want to wait for my mother? और वो drawer का पकड़ के हाथ पूछती है मेरी मम्मी के लिए नहीं वेट करना है, कहती नहीं नहीं अब मैं जाना चाहती हूँ. The girl pulled the drawer open. I can find my own way. और वो ड्रॉर ओपन करके चाहती हैं, तो कहती नहीं नहीं मैं अपना खुद रास्ता ढूंढ लूँगी. एज आई वॉक डाउन द पैसेज आई हर्ड द जिंगलिंग ऑफ द स्पून्स एंड फॉर्क. और तब ये वो स्पून्स और फॉर्क ये जो लड़की है वो उठा के देख रही होती है. एट द कॉर्नर ऑफ द रोड आई लुक्ड अप द नेम प्लेट. और फिर ये नेम प्लेट देखती है, मार्कोनी स्ट्रीट, और उस पर नंबर 46 लिखा रहता है. एड्रेस करेक्ट था, बट अब ये ना एड्रेस याद करना चाहती है ना वो ऑब्जेक्ट्स, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट्स जब थे तो वो लाइफ भी फैमिलियर थी, अब सब कुछ बहुत स्ट्रेंज हो गया है. अलॉन्ग विद ये भी कहती हैं, व्हाट शुड आई हैव डन विद देम इन स्मॉल रेंटेड रूम. एक स्मॉल रेंटेड रूम में मैं रहती हूँ, वहाँ मैं क्या करूँगी. ठीक है, वहाँ वेयर द श्रेड्स ऑफ ब्लैक आउट पेपर स्टिल हंग अलॉन्ग विद द विंडोज. और अभी भी श्रेड्स ऑफ ब्लैक आउट पेपर उस पुरानी यादें अभी भी विंडोज़ पे हैं. ठीक है, तो वहाँ पर मुझे किस चीज़ की ज़रूरत नहीं, मुझे एक टेबल ड्रॉअर में हैंडफुल ऑफ कटलरी की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ से इतने सारे कटलरीज, इतने सारे बिलोंगिंग्स अपनी मम्मी के लिए जाके क्या करूँगी. और इन्होंने डिसाइड किया कि ये एड्रेस भूल जाएंगी. ऑफ ऑल द थिंग्स आई हैड टू फॉरगेट दैट वुड बी द ईजिएस्ट, वो सारी चीज़ें भूलने से अच्छा ये एड्रेस ही भूल जाएँ. तो इससे सबसे इम्पॉर्टेंट है मिसेस डॉर्लिंग का जो कैरेक्टर स्केच है, शी वॉज सच अ क्रूक. पहले तो उन्होंने रख लिया ये सब कुछ और फिर ये देना भी नहीं चाहती थी, इसीलिए तो उन्होंने नैरेटर को अलाउ नहीं किया अंदर. एंड वो एक ऐसी एक्विंटेंस थी जिन्होंने पहले कभी विजिट नहीं किया, फिर अचानक से विजिट करने भी आ गई, तो इट मीन्स शी वॉज अ क्रूक. So that's all for this, the address. If you want more chapters explanation, please keep supporting, keep comment also, and it will show your activeness as well, and it will ensure me that you have seen the complete video. That's all. Thank you. Have a good day.